हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम आपको घुमाने वाले हैं जौनपुर, और जौनपुर की सड़कें दिखाएंगे, आपको जौनपुर के नज़ारे दिखाएंगे। और जैसा कि हर वीडियो में होता है, आपको इस वीडियो में कुछ जानकारी भी मिलेगी, तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ।
दोस्तों जैसा देख सकते हैं सतारिया हम लोग क्रॉस करके खड़े हुए हैं। सतारिया जौनपुर का इंडस्ट्रियल एरिया है।